हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग। आज हम आ गए फिर से एक नए एडवेंचर के साथ। तो बच्चों, आपको पता है आज का एडवेंचर बहुत अलग है। आज हमारी फाइट होने वाली है। हा हा, तो चलो चले शुरू करते हैं। दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारी ये फर्स्ट राउंड का टक्कर। हा हा, मैं हार आ गया। आहो, और फर्स्ट राउंड का विनर हूँ मैं, यानी कि लोडिंग ट्रक। वूहू, देखा देखा। अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी देखो मैं तुम्हें हराऊंगा सेकंड राउंड में। अरे देखेंगे देखेंगे। हाँ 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 हाँ, तो चलो देखे जल्दी जल्दी। बच्चों, अब हमारा सेकंड राउंड स्टार्ट हो रहा है। आप चलो हमारे साथ सेकंड राउंड देखने। बूम बूम, ये देखो दोस्तों, हम फाइट के लिए रेडी हो गए। लेकिन दोस्तों, आपने अभी तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करा क्या? तो जल्दी जल्दी करो, फिर हम फाइट शुरू करते हैं। वो ये देखो, मैंने पहले टक्कर मार दी। ये वो ये देखो दोस्तों, कैसे मैंने सेकंड राउंड में भी अपनी गाड़ी को हरा दिया, और ये देखो कैसे पलटी हुई है। पर दोस्तों दोस्तों, आपको पता है हम हैं अच्छी गाड़ियां, और आप भी हैं अच्छे बच्चे। और अच्छे बच्चे कभी कंपटीशन को सीरियस नहीं लेते। ये सिर्फ एक कंपटीशन था। अभी हमें गाड़ी को सीधी करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारा दोस्त ही तो है। हा हा, जल्दी जल्दी सीधे हो जाओ। ये देखो दोस्तों, एक और पलटी। बस बस, अब होने ही वाला है जस्ट। अरे अरे वो हो, अरे वाह, ये देखो दोस्तों, हमने कर दिया। थैंक यू थैंक यू। अरे कोई नहीं कोई नहीं, हम तो अच्छी गाड़ियां हैं। अरे हाँ हाँ, मैं भी तो अच्छी गाड़ी हूँ, पर कोई नहीं दोस्तों, ये तो बस कंपटीशन था। ऐसा होता रहता है। हाँ हाँ, और अब हमारे चलने का वक्त भी तो हो चुका है। तो दोस्तों, आपने अभी तक अगर लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करा तो करो ना यार। इतना अच्छा एडवेंचर दिया आपको, इतनी अच्छी वीडियो थी। अब हमारे चलने का वक्त है। चलो चले, बाय बाय दोस्तों, मैं भी चलता हूँ। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। बाय बाय।